दुनिया भर में विकास के नाम पर पेड़ों और जंगलों की अंधाधुंध कटाई हो रही है। पशु पक्षियों के लिए जंगल घर की तरह होते हैं, जिनके उजड़ने पर इंसानों की तरह ही वो रोते हैं। सोशल मीडिया पर एक ऐसा ही वीडियो वायरल हो रहा है। इस वीडियो में लोगों के दिलों को झकझोर कर रख दिया है। वायरल वीडियो में दिख रहा है कि रात के अंधेरे में कई सारे बुलडोजर जंगल की कटाई कर रहे हैं और पेड़ों से कई सारी चिड़िया, मोर आदि के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दे रही है। पक्षियों के रोने की आवाज़ ठीक उसी तरह से आ रही है जैसे आशियाने तोड़े जाने पर इंसान की आती है। दरअसल ये वीडियो तेलंगाना के हैदराबाद शहर के बीचों बीच स्थित फोर्स इलाके गाछी बावली के पास एक जंगल का है। यह 400 एकड़ में फैला हुआ एरिया ग्रीनलैंड है।